हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत हमारे इंडियन सिंपल किचन में। आज हम बनाएंगे अंकुरित मूंग फ्राई राइस। बहुत ही सिंपल इजी रेसिपी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। बच्चे और बड़ों को सभी को पसंद आते हैं। ये सिंपल रेसिपी अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो हमारे चावल बचे हुए थे तो हमने उसको मसल लिया है चावलों को। फिर इसमें हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे कांदा कटा हुआ बड़े आकार के, फिर उसमें डालेंगे हरी मिर्ची, कड़ी पत्ता और इन सभी को लाइट ब्राउन होने तक भून लेना है। फिर इसमें हम डाल देंगे अपना अंकुरित मूंग। तो मूंग डालने के बाद इसमें थोड़ा नमक डाल के इसको स्लो आंच करके ढक देना है। सब पकने के लिए छोड़ देना है स्लो आंच पर। बीच बीच में इसको एक बार फिर चला देंगे, फिर ढक देंगे। तो ये हमारा मूंग जो है पक चुका है। अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं। टमाटर डालने के बाद इसको हम फिर कवर कर देंगे ताकि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। इनको फिर चला लेना है इसी तरह। फिर इसको कवर कर देना है। अब हम इसमें चावल मिक्स कर देते हैं। तो फ्राई राइस तो सभी को पसंद आते हैं और कई तरह से भी बनते हैं, तो इस तरह से भी आप ट्राई कीजिएगा। चावलों को आपस में मिक्स कर देना है। इसमें डाल देना है शेजवान फ्राई राइस अगर आपके पास है तो, तो कोई भी मसाला चलेगा। गरम मसाला भी आप डाल सकते हैं इसमें, जो मसाले आपके पास अवेलेबल है। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। इन सभी को आपस में मिला लेना है। इसमें डाल देंगे हरी धनिया बारीक कटी हुई। इन सभी को अच्छे से मिला के बस हमारा मूंग फ्राई राइस तैयार है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए कि ये आपको कैसा लगा। मैंने और भी फ्राई राइस अपने पहले वाली वीडियो में दे रखा है, आप उसे भी जाके चेक कीजिए और हमें बताइए कैसा लगा। हम और भी लाते रहेंगे ऐसे ही। धन्यवाद।